खूबसूरती जी, ओए होए तको माशाल्लाह माशाल्लाह। ऐसा पॉइंट है जितों सारा कसगुमा नजर कसगुमे ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪੁਲ ਬਣਿਆ ਸੀ ਔਰ ਖਾਦੀ ਨੇ ਇਹ ਤੇ ਰੁਕੀ ਤੇ ਰੋਡ ਬਣਨ ਕੀ ਹੈ। आवाम की कोई फर्क नहीं पिया। ਆਮ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਬਹੁਤ ਆਉਂਦੇ। आवाम बैंक ਵਿੱਚ ਨੌਕਰੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਸਾਰੀ। ਜੰਮੂ ਨੇ ਪਹਾੜ ਵੀ ਮੀਰਪੁਰ ਤੋਂ ਖਲੋ ਗਿਆ ਅੱਜ ਮੈਂ ਦੱਸ ਛੜੇ ਨਾ ਅੱਜ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਸਾਰਾ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं अमर आप अपना यूट्यूब चैनल अमर वकास पकड़ के उम्मीद करना सारे भैन भरा ठीक ठाक हो। अल्लाह के मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला से मेरी नसीब फरमान, अल्लाह ताला से दुआ जन्नत कामयाबियाँ ता फरमान। एक और वीडियो लेके अल्हम्दुलिल्लाह सारे भैन भराओं की खिदमत में हाजिर हाँ। जैसा कि थंबनेल और टाइटल तक से पता चल गया सीगा जी मेरी वीडियो किस टॉपिक में रिलेटेड है और आगे चल के सरल किस एरिए में वीडियो बना सा और अल्हम्दुलिल्लाह शेयर करता जी। आज ये वीडियो है जी मेरी कस्टमर तरफ नहीं और इस टाइम मैं अल्हम्दुलिल्लाह मीरपुर ने एरिया में मौजूद हाँ। मीरपुर शहर ने एरिया और जैसा कि मेरी बैक साइड पर मंगला डैम ना खूबसूरत जहा नज़ारा भी नज़र आने लगे है। अज जा रहे हैं जी कसगुमा की तरफ और तकरीबन 1 महीने तो अबव हो गया टाइम। कसगुमे ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪੁਲ ਬਣਿਆ ਸੀ और खादी ने एरिए के रुकी के रोड बनने की है। उसमें एक काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट स्टार्ट होया सी। पिछले हवाले में मैं कुछ वीडियो बना के सारे भैन भरावां नाल शेयर भी कीतियां सी ते काफ़ी भैन भरावां वीडियो पसंद भी कीतियां सी। और इस तो अलावा इस वीडियो बनाने की अगैन रिक्वेस्ट आई है जी यूके टू नसीम साहब फरमाइश की सी कि थाकी जी रोड बननी है भी उसने वाले नाल भी महीने तो बहुत टाइम हो गया जी कोई वीडियो बना के शेयर करो कि रोड कंप्लीट हो गई है या नहीं है। असा ही कोई थोड़ा जहा दसो इसके बारे में तो मैं खुद भी कोई नहीं पता रोड कंप्लीट हो गई है या नहीं हुई या उसका काम अगैन शुरू होया या नहीं होया। जो कुछ भी असी अगे चल के वीडियो तुसें दसांगे क्योंकि मैं वीडियो ना बना सकिया उसकी मैन वजह रमज़ान शरीफ आ गया सी तो फिर दीगर एरिया दी वीडियो बना रहे हैं तो उस तो बाद ईद आ गई ईद ने हवाले नाल वीडियो बनाई तो फिर एक दफ़ा फिर सारे भैन भरावां दा शुक्रिया अदा करना जेड़ा तुसीं कीमती टाइम कढ़ने हो मेरी वीडियो तकने हो। तो अज अलहमदुलिल्लाह जी चलांगे कसगुमे ने एरिए कसगुमे ने नज़ारे तुसां शेयर करांगे और वीडियो मेरे नाल जाना है। अगर अज तक चैनल की सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर छोड़ो नाल जो बैल आइकन है वो भी प्रेस कर दो। तो जिन्हें भैन भरावां ऑलरेडी मेरे चैनल की सब्सक्राइब किया और रूटीनल वीडियो तकने उन्होंने बहुत बहुत शुक्रिया। हूँ अपना सफ़र शुरू करने बहरहाल सब तो पहला इस एरिए की वीडियो बना के तुसां शेयर करने इधर तक जी आए हाय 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 नीचे मंगला डैम ने खूबसूरत जे नज़ारे जिस टाइम मंगला डैम फुल होना तो सारे एरिए पानी होना है। जो तुसेंगी वाइट रंग ना पत्थर नज़र आने लगे ये सारा डुब्बे होना पानिया में। फिलहाल तको जी स्विट्ज़रलैंड ने एरिया नज़र आने लगे है माशाअल्लाह। तको जी मझां चरन लगियां घाह खानियां दियां और इन्होंने पहाड़ा ना अंदाजा तुम इन्होंने मझां तो ला लो केडे केडे वड्डे पहाड़ हैं तकने हो पे जी। तो नीचे पानिया की सूरत हाल भी तकने हो पे क्या बात है जी। आए हाँ सूरत हाल है जी। उस तो पिछे अगर कैमरे में रोक करिए तो पिछे तुसें नज़र आने पे जी कश्मीर ने बड़े बड़े खूबसूरत पहाड़। उस तो पिछे थोड़ी देर पहला इतने जम्मू ने पहाड़ भी नज़र आने से पे मैं ख्याल है बादलों गुम हो गए ऐसा मन सही नज़र आने पे जी। बर्फ़ वाले जम्मू ने पहाड़ माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ये भी जी असा ना कश्मीर है अल्लाह करसी तो एक दिहाड़ा ये कश्मीर असा ने कश्मीर नाल मिल जासी तो असी उस एरिए जाएंगे वो भैन भरा इस एरिए आवणगे। बहरहाल जी तुसीं तकने पे तुसां कि जम्मू ने पहाड़ भी मीरपुर तो खलो गए अज मैं दस छड़े न अज इस वीडियो तुसां शेयर कर छड़े मजीद जी। हूँ अपना सफ़र शुरू करने अल्हम्दुलिल्लाह जी। सामने एरिया नज़र आना पे पहाड़ तक सारे वाह जी वाह। अज मौसम बड़ा प्यारा जहा हर शह नज़र आनी है दूर दूर तक। मैं रोड पर मौजूद हाँ जी जी रोड अगे जानी है कसगुमे वाली साइड है ये रोड अगे जरा जड़ी कसला पार्क है उस तरफ भी जासी और ये जी रोड है ये मंगला डैम ने बनने तो गुजरनी है पई इसकी जी मीरपुर कोटली रोड आखने माशाअल्लाह तकने पे खूबसूरत या इस जगह इस एरिए में सीन पीछे पहाड़ बाएं तरफ मंगला डैम ने नज़ारे दाएं तरफ भी पहाड़ है
सेंटर में रोड गुजरनी है भाई, काफ़ी हाइट पर मौजूद रोड है तकड़े भाई माशाल्लाह। इस जगह और इस रोड की एक अपनी खूबसूरती है, काफ़ी आवने हो खिलौने उत्थों की दूर दूर में एरिए नज़र आ रहे हैं तकड़े भाई जी। आवाम भी मीरपुर शहर की तरफ आवनी है भाई, कोई जा रही है ट्रैफिक की सूरत हाल तकड़े भाई जी। देखो जी कोटली टाइम गड्डी जा रही है मीरपुर अड्डे तो जी निकली है माशाल्लाह, अगे भी सही गड्डियाँ नज़र आउनियां पे जी। अल्हम्दुलिल्लाह जी इस टाइम में पहुँचे हैं जड़ी का सले व्यू पॉइंट है। अगर कस घूमने जाओ या इस एरिए च काकना टाउन या चकसवारी जाओ तो इस एरिए नहीं, इस जगह ने वीडियो ना बनाओ तो वीडियो ना मज़ा नहीं रहना। अल्हम्दुलिल्लाह जी इस टाइम सुबह का टाइम है तकरीबन 10 ने अराउंड अबाउट, तो इस टाइम तो कोई रश नहीं सूरत है सामने तुम नज़र आनी है भाई जी। तो को ना तो ईद है तो ना ही कोई और कोई फंक्शन है या हॉलीडेज़ हैं, फिर भी तुम तकड़े हो भाई जी इस टाइम इस जगह तक इस एरिए तक रश नहीं सूरत है। मौसम बहुत ही जी खुशगवार है, बहुत ही प्यारा है। इधर तुसेंगी दूर दूर तक हर चीज़ नज़र आनी है भाई। काफ़ी तादाद इस टाइम विजिटर आए न सैर करने वास्ते इस एरिए विच, इस जगह तक इस लोकेशन तक। और तकड़े पे जी माशाल्लाह व्यू पॉइंट है, इधर से व्यू पॉइंट नज़र आना पाया है तो नीचे ना जरा खूबसूरत जहा नज़ारा है। इस ना तो एक अपना ही इसनी एक अपनी खूबसूरती है। इधर तको जी मुकम्मल संगी कश्तियाँ नज़र आनियां पियाँ, आवाम की सूरत हाल भी तकने पे काफ़ी तादाद इस टाइम फैमिलियाँ बच्चे नीचे वीडियो नज़र आवन अगेन। इधर तुसेंगी कुछ जानवर नज़र आने पे जी चारा खान अगेन माशाल्लाह। रठो हरियाम पुल भी वीडियो शामिल करना चाहिए। आज़ाद कश्मीर का एक सब तो बड़ा पुल है तो ये जरा क्रेडिट है भी मीरपुर की जाना है कि मीरपुर ने अंदर इस टाइम एक रठो हरियाम पुल नज़र आना पाया। और अल्हम्दुलिल्लाह मीरपुर ने अंदर एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट सी जरा काफ़ी सालों तो बंद सी, और अल्हम्दुलिल्लाह आखिरकार भी 22 साल तो बाद कंप्लीट होया है तो नज़र आना पाया। और बहुत जल्द इसके उपर गड्डियाँ भी आवनियां जानियां नज़र आवनियां। तो इस टाइम तुसी कोई खूबसूरती और इस जगह नहीं वीडियो तकने पे तो आवाम भी तकने पे। तो इधर साहब साहब ये साथ मौजूद हैं। साहब सुनाओ आज ना दिन कैसा जा रहा है? मौसम बहुत साफ है, गर्मी को नहीं इतनी, सर्दी कोई नहीं, नॉर्मल। तो को सुबह का टाइम है तो इतना आवाम आई है जिस तरह आम दिहाड़े च होना। अज तो ना ही कोई पब्लिक हॉलीडेज़ है ना ही कोई ईद दियां छुट्टियां, फिर भी रश है काफ़ी। आवाम फिरनी तुरनी है जी, 322 रुपया पेट्रोल हो गया फिर भी आवाम फिरनी तुरनी है। आवाम की कोई फर्क नहीं पिया। आवाम को पैसे बहुत हैं। आवाम बैंक विच नौकरी करनी है सारी जड़ी तो फिरनी है भाई है क्या ने असल ये जी आवाम है। असा ने स्पैशली मीरपुर नहीं है, ओवरसीज़ इन सारे ज़ाहिर ओवरसीज़ जोड़े होने ना उन्ना फिर फिरना तो फिरना ही फिरना है। यही गल है, पेट्रोल जितना मर्जी हो पर जी हूँ इसका ये मतलब नहीं है कि हूँ पेट्रोल 500 तक टुर जाए। हूँ चलने हैं जी मजीद अपना सफ़र अगे की तरफ शुरू करने हैं तो वीडियोज़ में ना रहे। अल्हम्दुलिल्लाह जी इस टाइम जड़ी का जो पार्क है उस तो नीचे की तरफ ढल पे हैं क्योंकि ठाठी इस एरिए है। वीडियो बनाने की रिक्वेस्ट है यूके तो आई है नसीम साहब की है, उस रोड ने वाले अपडेट शेयर करो तो अल्हम्दुलिल्लाह चलने हैं उस एरिए तकड़े हैं आपू भी तकड़े हैं तो तुसा भी शेयर करने कि रोड ना कम कितना पहुँचे है इस टाइम। तो नीचे ने कुछ खूबसूरत जो इस एरिए ने नज़ारे तको माशाल्लाह माशाल्लाह क्या बात है जी। तको कितने कितने खूबसूरत एरिया है इधर तको जी माशाल्लाह। हाय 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 तकड़े हैं भाजी कितना खूबसूरत एरिया है। और आज एक बहुत बड़ा फ़ायदा ये है कि आज मौसम साफ है, दूर दूर तक हर चीज़ नज़र आने की आवाज़ है। तको रोड है जिस रोड का अल्हम्दुलिल्लाह नीचे ढल के जाना और इस एरिए जाना। अल्हम्दुलिल्लाह जी इस टाइम में एक और बहुत ही खूबसूरत जी जगह, बहुत ही खूबसूरत जो नज़ारे ने उत्थे मौजूद आ तो मैं सोचा एक चीज़ है वो सारा वीडियो में शेयर करिए। अल्हम्दुलिल्लाह उस रोड पर मौजूद है जी कस घूमे जानी है पे इधर उपरों असी आए हैं तो नीचे जासा नीचे इधर तुसेंगी रोड नज़र आनी है पई मुकम्मल ए एरिया जिस एरिए से अस गुजर के जाना है रोड है सारी।
ते इत्थै वीडियो केह् बनान लगा ओह् चीज़ है तुसां नाल शेयर करने आ। इधर तक एक आई है सावनी है भाई माशाल्लाह। वो है कि एक है खूबसूरत जहा नज़ारा इस एरिए का। ये तको तो दूसरे नंबर पर है तको जी इसकी सारी जबान कलाई आखने न। तो हर एरिए च उसकी अलग एक लैंग्वेज होनी है, उसका अलग एक नाम होना है। इस नाल तको जी इस टाइम मौसम बहार शुरू होए है तो तकने पे माशाल्लाह एक फ्रैश फुल जेह्ड़े नाल निकल लगन लगे न। तकने पे है फुल वीडियो तो इसकी वजह तो इन्ना जेह्ड़े दरख्त हैं इन्होंने खूबसूरती बहुत ज़्यादा इजाफा हो गया और इस एरिए च मुकम्मल है दरख्त हैं। तकने पे कितना प्यारा लगन लगे और बेशुमार तादाद ना शायद तुसेंगी तो वीडियो दिसन लगे हुए जड़ियां जिसी आने शहद दियां मक्खियां वो इसना रस चूसन लगियां। इस तो ये मतलब है कि इस एरिए करीब तरीन कितने शहद भी लगे है। तो सारा जंगल है इधर तकने पे सारे ही दरख्त ने है ऊपर तको जी माशाल्लाह। इस एरिए ये सारे ही दरख्त हैं। इधर तको तुसेंगी नीचे भी दसने नीचे तको मुकम्मल ही दरख्त हैं सारे। इसकी कलाई आने अगे तक तुसेंगी ये सारे कलाई ने दरख्त नज़र आने भाई। मजीद जी अपना सफ़र शुरू करने अपनी मंजिल की तरफ। तको जी माशाल्लाह खूबसूरत सारे क्या बात है जी। यकीन करो कि कसगुमा जड़ा एरिया है ना ये बहुत ही खूबसूरत जगह तो मौजूद है। इधर तक वो नीचे शहर आए नज़र आने पे जैसा कि मैं वीडियो तुसेंगी दस्या सी कि इस एरिए च लाजमी किते ना किते शहद दियां मक्खियां जड़ियां मौजूद हैं तो किते शहद भी मौजूद है। तो बॉक्स इत्थे थल्ले टिके अलहमदुलिल्लाह जी असीं एक ग्रां च पहुंचे हैं। कसगुमे ना एक ग्रां है और अपनी मंजिल की तरफ चलने लगे हैं माशाल्लाह। तुसीं तकने हो भाई सूरत हाल हरे भरे खेत नजर आ रहे पे अल्हम्दुलिल्लाह जी। और बहुत ही खूबसूरत जी जगह बहुत ही खूबसूरत जी लोकेशन है कसगुमे ने अंदर उत्थे मौजूद आ और असी अपनी मंजिल ने बिल्कुल करीब आ गए हैं। ये एरिया जड़ा ये भी थाती सी आना है तको जी। ओए होए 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 नीचे तो पानी गुजरना पिया है तकने पे माशाल्लाह माशाल्लाह। तक कितना साफ़ सुथरा पानी है और ये मुकम्मल जड़ा पानी है उपरू पहाड़ों तो आना पाया जे पहाड़ नज़र आने पे खूबसूरत। और इस टाइम तकने पे किसी किसी एरिए धुप है और किसी एरिए तुसेंगी छाव भी नज़र आनी है पी बादल नहीं। इधर तकने पे ऊपर टोटे हैन चढ़ाने। तो दूसरी तरफ ना हूँ कैमरे ना रुख तुसां नाल करिए। हाय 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 क्या बात है जी। है तको जी खूबसूरती तकने पे माशाल्लाह। नीचे पानी गुजरना पिया होए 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 होए। कुछ परिंदे बैठे अपने शिकार ना तलाश करने पे तक तुसेंगी क्योंकि इत्थे मछलियां ने बच्चे वगैरह होंगे ओबसली पानी आना दूर तो इस वजह तो तुसेंगी सी बर्ड जिन्हें बगले आखने वो बैठे नज़र आने पे। ऐ कोई खूबसूरत जे नज़ारे तको माशाल्लाह माशाल्लाह। बहुत ही खूबसूरत जगह जी म्याना जी क्या बात है। असा हूँ इस एरिए जाना है तकने पे ऊपर चढ़ाई चढ़ के तो क्या बात है जी। कसगुमे ना हर एरिया हर जगह हर ग्रां एक दूए तो ज़्यादा खूबसूरत है। इधर तको जी माशाल्लाह माशाल्लाह क्या खूबसूरती है जी और क्या माहौल है। इधर तको जी ओए होए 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 होए। वेलकम जी उस एरिए उस जगह जिथे रोड का काम शुरू होया सी और जिसने वीडियो बनाने की इत्थे मैं आया स्पेशल और अल्हम्दुलिल्लाह जी उस जगह तो मौजूद आ उस एरिए मौजूद आ। ये अगर संगे वो एरिया नज़र आना पिया है खास है और वो सामने संगी पुल भी नज़र आने लगे है। यह रोड है जी रोड तुम तकड़े हो पे सामने नज़र भी आने लगी है। यह रोड है अल्हम्दुलिल्लाह और इस एरिए तो तुम नज़र आना पे उस तरह सेम सोलिंग हुई है कोई शह नहीं इस एरिए। बहरहाल ये रोड शुरू एरिए चूत है अगे तक इस एरिए भी जानी है जो तुम एरिया नज़र आना पाया। हूँ मजीद चलने उस एरिए उस जगह तय कि जिथों ये रोड शुरू हुई सी मैं भी शायद उस एरिए कम शुरू होया हुआ है। बहरहाल इधर कोई शह नहीं जी इधर सामने सोलिंग हुई नज़र आनी है जरा बनया सही नज़र आना पाया माशाल्लाह। सामने सूरत हाल तक काफ़ी जंप
इस एरिए की सूरत हाल तक पे माशाल्लाह सूरत हाल है जी। अगे काफ़ी तादाद ट्रैफिक आनी है पई और खूबसूरत जे नज़ारे इस एरिए ने माशाल्लाह। वीडियो बनाने थोड़ी जी प्रॉब्लम होनी है पई क्योंकि जंप काफ़ी ने। अगर कोई थोड़ी बहुत गड़बड़ हुई है तो माजरत। बहरहाल तको जी खूबसूरती इस एरिए ख़त्म है। तको जी माशाअल्लाह क्या माहौल है जी। जानवर जड़े ने जा रहे हैं अपने अपने कुछ जे खान पीन चारे की तलाश विच। अगे तको जी माशाअल्लाह क्या नज़ारे जी। ओए होए कस गुम्मे जड़ा ये एरिया है जेह्ड़े ग्रां जी इन्होंने चौं पासे पहाड़ न सेंटर विच ये ग्रां न तकने पे माशाअल्लाह क्या बात है जी। हाँ जी कुल्फियाँ वाले जवान भी मुतहरक होए न क्योंकि गर्मियाँ ना स्टार्ट तकरीबन हो चुके हैं और मार्च का महीना एंड तक गए है तक जानवर हूँ अगू कुर्बानी ने जानवरों का टाइम आ गया नेड़ा लग गया तकने पे माशाअल्लाह। बहरहाल जी कोई नहीं रोड ना काम जड़ा है वो तो मीन को नहीं नज़र आना पे कि शुरू होया तकने पे सूरत देखो जी खला बट कस गुमा ने नज़ारे आए हाय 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 क्या बात है जी माशाअल्लाह माशाअल्लाह। यह मस्जिद है जी इन्होंने गिरानी हाय हाय हाय। अगर कोई भैन भरा इस एरिए ना वीडियो तकना पे तो लाजमी कमेंट्स बॉक्स में हाज़री दे तकने पे खूबसूरत नज़ारे। रोड की बाएं तरफ मुकम्मल दरख्त हैं और दाएं तरफ कार है। खूबसूरती जी ओए हो तको माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ऐसा पॉइंट है जितों सारा कस गुमा नज़र आना तकने पे वीडियो ने अंदर। ओए होए ऊपर अज पहाड़ा नहीं सूरत हाल तक कि धुप तक कि झाड़े हाय हाय क्या बात है जी। आसमान भी ऊपर सूरत हाल इस तरह ही है। मिला जुला रुझान है जड़ा एरिया जिस जगह तो मैं मौजूद हाँ ये एरिया ये जगह खुला बट है जी कस गुमा भी आना। तो अलहमदुलिल्लाह असी इस एरिए चो आए हैं ए तकने पे ए पुल सी जिस पर गुजर के आए हैं तो इन्होंने ग्रावां विचों गै जड़ी कस पार्क ना एरिया भी नज़र आना पाया वो झूले झूले लगे वीडियो इतों नज़र आने पे एरिए जी ए सामने संगी जड़ी कसला पार्क भी नज़र आना पाया माशाअल्लाह माशाअल्लाह। साहब एरिया कैसा है जी इसने बारिश कोई कमेंट्स करो। बहुत प्यारा है बस इतना ही कमेंट्स है बहुत प्यारा है। मौसम ही आज बहुत साफ है। हाय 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 तको रो पहाड़ा नहीं ऊपर सूरत हाल तक ही है। ओए होए तको जी क्या नज़ारे। मैं आना जी इस एरिए तुसी आवो तो बगैर ड्रोन तो तुसा पूरा कस गुमा नज़र आना। ये सी जी अज दी मेरी वीडियो ये सी अज दी लेटेस्ट अपडेट जी मैं यूके वाले भरा वास्ते अपडेट बनाई है वीडियो बनाई है तुसा शेयर की है। तो अगर वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक करो शेयर करो अपने भैन भरावां अपने दोस्तों से। अगर अज तक चैनल की सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर छोड़ो। बहुत जल्द नई वीडियो फिर हाजिर हो सा तब तक इजाज़त दो। अपनी दुआओं याद रखे अल्लाह सोने वाला है।